आज हम आपको एक मजेदार फैक्ट बताने जा रहे हैं। फैक्ट नंबर 1, पूरे जीवन में हम सांस के जरिए 20 किलो से ज्यादा धूल मिट्टी अपने अंदर खींच लेते हैं। फैक्ट नंबर 2, समझदार लोग सामान्य लोगों की तुलना में बहुत जल्दी गुस्सा हो जाते हैं। फैक्ट नंबर 3, हर इंसान औसतन जिंदगी के 25 साल सोते हुए बिताता है। फैक्ट नंबर 4, जब हम छींकते हैं उस समय केवल दिल को छोड़कर पूरी बॉडी काम करना बंद कर देती है। फैक्ट नंबर 5, 92% लोग सिर्फ हंस देते हैं जब उन्हें सामने वाले की बात समझ नहीं आती। यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट कर जरूर बताएं।